अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं मोहम्मद रिजवान, आप देख रहे हैं रिज़्क़ चैनल। ये हमारे पास टोयोटा कैमरी है, ये इसमें थोड़ा सा फॉल्ट है। ये गाड़ी एन से जैसे डी पे हम ड्राइव पे रखते हैं तो गाड़ी ये मिस फायरिंग कर रही है। अभी जैसे देखें ये मिसिंग कर रही है गाड़ी, ठीक है ना। आपको शायद इतना फील ना हो रहा। ये देखें मेरा मोबाइल भी पूरा शेक कर रहा है। जैसे गियर एंड पे करूँगा मिसिंग ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। अभी सामने से बंदा थोड़ा सा वो कोयले निकाल के चेक कर रहा है कि कोई कोयल अगर मिस फायरिंग हो तो डायग्नोस करके इंशाल्लाह हम दिखाएंगे आपको क्या मसला हो रहा है इसमें। ये देखिए दोनों कोयलों पे ये टेप लगाया हुआ है इसने, ठीक है। ये आपस में अभी चेंज करता है, देखते हैं। मजीद इनको अभी चेंज करके चेक करेंगे क्योंकि ये तो पीछे वाले काम नहीं कर रहे हैं प्लग, ठीक है ना। कोयलों पे अभी पहले फॉल्ट है। सबसे पहले दो कोयल जो आगे वाली काम कर रही है उनको पीछे लगा के चेक करेंगे। अगर वो पीछे से काम करना शुरू कर दिया तो इसका मतलब कोयलों में फॉल्ट है इंशाल्लाह, ठीक है। अभी गाड़ी को स्लो मार के चेक करेंगे। अभी मैंने स्टार्ट करके देखा है, ये देखिए सेम ऐसे ही फ़िलहाल। मज़ीद इंशाल्लाह इसका प्लग खोल के चेक करते हैं अभी, ठीक है। एक ही जैसे ऐसे लग रहा है कि एक में प्लग काम कर रहा है क्या? दो काम कर रहे हैं, दो नहीं कर रहे। दो काम कर रहा है। ये भी काम कर रहा है ये होता पूरा होता नहीं कर रहा है। जो दूसरा है वो भी काम नहीं कर रहा है। ये गाड़ी को भी देखना, ये देखिए गाड़ी का बिल्कुल कंप्रेसर काम नहीं कर रहा है। गाड़ी ऐसे स्टार्ट हो गई है, देखिए मिसिंग है गाड़ी में। ये प्लग सही से काम नहीं कर रहे जैसे, ये देखो ठीक है ना। तो ये दो प्लग सही काम कर रहे हैं, ये दो वाल इसके पीछे वाले यानी कि मिसिंग कर रहे हैं, ठीक है। एक तो मेन चीज़ ये भी फॉल्ट है इस गाड़ी में, दो वाल इसके मिसिंग कर गए। और दूसरी बात ये गाड़ी तेल भी खा रही है, ठीक है ना। तो इंशाल्लाह इसका हल अभी यही है आखिरी कि इसका इंजन ही होगा, क्योंकि जब हमने फर्स्ट वाला प्लग खोला इस प्लग के अंदर ऑयल भी नज़र आ गया हमें, ठीक है ना। ये देखिए जब डी पे लगाते हैं आर पे लगाते हैं गाड़ी ऐसे रिस्पॉन्स कर रही है। तो इसका हल अभी यही होगा, कस्टमर को हम बोलेंगे कि भाई इसका इंजन ही खोलेंगे इंशाल्लाह। तो ये थी आज की वीडियो, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो पे। ओके, अल्लाह हाफिज़।